सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल आयुष राज यूट्यूब चैनल को और प्रेस कर दीजिए बेल आइकन को, ताकि हमारा कोई भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल टेक्निकल आयुष राज। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप काइन मास्टर से कोई भी वीडियो एडिट करते हो तो उसके लास्ट में आवाज़ जो कम हो जाता है तो उसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो आज का यही टॉपिक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए आना है काइन मास्टर पे। आ जाने के बाद मैंने एक फ़ाइल को जैसे इस प्रकार से चूज कर दिया है। उसके बाद ये देखो, मैं यहाँ पे आ जाता हूँ। ये देखो, मैं आपको वीडियो भी सुना देता हूँ लास्ट में। देखो, तो देखिए वीडियो का लास्ट में जो आवाज़ कम हो गया है, तो उसके लिए इसे ठीक करने के लिए आपको सेटिंग का ये जो ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस पे चले आना है। एंड उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है ऑडियो फेड आउट, तो आपको इसे इनेबल से डिजेबल कर देना। उसके बाद टिक कर देना। तो अब देखो लास्ट में मैं अब ऑन करता हूँ, तो देखिए वीडियो का जो लास्ट में था वो ठीक हो गया है। तो थैंक्स फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।